একদিকে রাজ্যে চলেছে দ্বিতীয় দফায় ভোট। এদিন দার্জিলিং, রায়গঞ্জ ও বালুরঘাট এই তিন কেন্দ্রে ভোট চলেছে। বালুরঘাটের পার্শ্ববর্তী জেলায় মালদায় শুক্রবার মালদার দুই কেন্দ্রের বিজেপি প্রার্থীর সমর্থনে নির্বাচনী প্রচারে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী। প্রচার মঞ্চ থেকে তিনি সরাসরি তৃণমূল ও সিপিএমকে নিশানা করলেন। এদিন পুরাতন মালদা ব্লকের নিত্যানন্দপুর এলাকায় অনুষ্ঠিত হয় এই জনসভা। 10:45 নাগাদ পূর্ণিয়া থেকে হেলিকপ্টার করে মালদা এসে পৌঁছান প্রধানমন্ত্রী। বেলা 11:00 নাগাদ প্রধানমন্ত্রী জনসভায় মঞ্চে আসেন। এদিন সকাল থেকে জনসভায় ছিল বিজেপি কর্মীদের উপচে পড়া ভিড়। প্রধানমন্ত্রী ভাষণ শুরু হলেও দেখা যায় কাতারে কাতারে লোক এই জনসভায় আসছে। মালদা জেলার বিভিন্ন ব্লকের পাশাপাশি দক্ষিণ মালদা কেন্দ্রের মুর্শিদাবাদ জেলার ফারাক্কা এবং শামসেরগঞ্জ বিধানসভা থেকেও বিজেপি কর্মীরা এই সভায় যোগ দেন। তিনি এদিন আবারও একবার বাংলায় ভাষণ শুরু করেন এবং বাংলার স্লোগান তুলেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী। তিনি স্লোগান দেন, এইবার জনগণ সমবেত স্তরে বলে মোদী সরকার। তারপর তিনি মঞ্চ থেকে বাম ও তৃণমূলকে নিশানা করে অভিযোগ করেন যে বাংলায় একটা সময় দেশের বলিদানের নেতৃত্ব দিয়েছেন, সব ক্ষেত্রেই বাংলা ছিল আগে। সেই বাংলা প্রথমে বামেদের শাসনে, তারপর তৃণমূলের শাসনে পিছিয়ে পড়েছে। তার আরও অভিযোগ, বাংলায় কমিশন ছাড়া কোনো কাজ হয় না। তিনি অভিযোগ করেন বাংলায় হাজার হাজার কোটি কোটি টাকার দুর্নীতি হয়েছে। প্রধানমন্ত্রীর অভিযোগ করেন দুর্নীতি করেছে তৃণমূল আর তার ফল ভুগতে হচ্ছে জনগণকে। এসএসসি নিয়োগ দুর্নীতিতে হাইকোর্টের রায়ের কথা উল্লেখ করে তিনি বলেন 26,000 মানুষের রুটি রুজি হারিয়েছে এই তৃণমূলের জন্যই। তার অভিযোগ করেন তৃণমূল যুব সমাজে উন্নয়নের সব রাস্তা বন্ধ করে দিয়ে যুবকদের ভবিষ্যৎ নিয়ে খেলা করছে। তিনি বলেন কেন্দ্রের পাঠানো টাকা তৃণমূল নেতাদের পকেটে, মা মাটি মানুষের নামে ক্ষমতায় আসা তৃণমূল মহিলাদের মান মর্যাদা নিয়ে নষ্ট করছে। সন্দেশখালীর ঘটনা তারই প্রমাণ, প্রধানমন্ত্রীর কটাক্ষ। সন্দেশখালীর মহিলাদের ওপর নির্যাতন হয়েছে, মালদাহে মহিলাদের ওপর অত্যাচার হয়েছে, কিন্তু তৃণমূল সরকার অপরাধীদের বাঁচানোর চেষ্টা করে মহিলাদের সঙ্গে প্রতারণা করছে তৃণমূল। তিনি বলেন কেন্দ্রের সরকার উজ্জ্বলা প্রকল্পের গ্যাসের বন্দোবস্ত করেছে। এদিন তিনি মালদাহের সভা থেকে বাম, কংগ্রেস ও তৃণমূলকে আক্রমণ করে বলেন এরা সবাই তুষ্টিকরণে ব্যস্ত। তিনি বিরোধী ইন্ডিয়া ব্লককেও আক্রমণ করেন। এদিন প্রধানমন্ত্রী মালদাহে বিখ্যাত আমের প্রসঙ্গত উত্থান করেন, পাশাপাশি মালদার প্রশংসা করেন। তিনি বলেন পরের জন্ম যেন বাংলাতেই হয়, বাংলার মানুষের তপস্যা বিফলে যাবে না বলেও মন্তব্য করেন তিনি। প্রধানমন্ত্রী বলেছেন উন্নয়নের মাধ্যমে এই ভালোবাসা ফিরিয়ে দেবেন। প্রসঙ্গত মালদায় দুই কেন্দ্রে তৃতীয় পর্যায়ে 7ই মে হতে চলেছে। तुष्टिकरण की खातिर ये लोग देश हित के लिए किए गए हर निर्णय को वापस लौटना चाहते हैं। हिंदी गठबंधन वाला कहते हैं जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 फिर बहाल करेंगे। टीएमसी और कांग्रेस के नेता कह रहे हैं ये सत्ता में आए तो सीएए कानून को रद्द कर देंगे। आप मुझे बताइए बंटवारे से पैदा हुए देशों में जहाँ हिंदू सिख ईसाई बौद्ध के लोगों पर जुल्म जाए जाते हैं, जहाँ उनको दरबार करके लिए मजबूर किया जाता है, जिनके आस्था भलों मंदिरों गुरुद्वार तक ध्वस्त कर दिए जाते हैं, जिनकी बहन बेटियों का जबरन खाने करके उनका दरबार कर करवा दिया जाता है, आप भी वो कहाँ जाएंगे। उसमें बहुत बड़ी संख्या में हमारे गरीब भाई बहन हैं। तुष्टिकरण के लिए टीएमसी कांग्रेस जिले में टुकड़ा जाना चाहती है। सीए नागरिक का छीनने का नहीं बल्कि नागरिक का देने का कानून है, लेकिन फिर भी टीएमसी लगातार झूठों के रास्ता फैला रही है। यही इन लोगों की सोच है। साथियों में आपको हिंदी के बंधन के एक और खतरनाक इरादे के बारे में हिंदी गठबंधन वाले महिलाओं आदिवासियों और गरीबों के खिलाफ एक खतरनाक कानून बनाकर यह कदम उठा है। इस कानून में महिलाओं का मंगल सूत्र, आदिवासी महिलाओं के गहने और किसी की प्रॉपर्टी समाज चलाने के
जिसके लिए कांग्रेस के सरदार ने विदेश से आई एक्सरे मशीन लाए हैं, वो पूरे देश में सबका एक्सरे कर देंगे। कांग्रेस का इरादा है कि जिसके पास जितना पैसा सोना चांदी होगा जमीन होगी सब पर कब्जा कर लिया जाएगा और फिर उसका एक हिस्सा ये लोग अपने वोट बैंक को दे देंगे। ये कांग्रेस ने घोषणा की है लेकिन मजा देखिए टीएमसी वाले भी उसके खिलाफ एक शब्द नहीं बोलते हैं। टीएमसी वाले चुपचाप कांग्रेस के नेता को मौन रह करके समर्थन कर रहे हैं। आप देखिए टीएमसी और कांग्रेस में पुष्टिकरण का कैसा कॉम्पिटिशन चल रहा है। टीएमसी सरकार बंगाल में बांग्लादेशी घुसपैठियों को लाकर फंसाने का काम कर रही है। इन घुसपैठियों का आपकी जमीन खेत पर कब्जा करवाती है और कांग्रेस आपकी सहमति ऐसे घुसपैठ में बांटने की बात कर रही है। साथियों तो आपके रहने के बाद आपकी संपत्ति पर भी 55% टैक्स लगाने की योजना बना रही है। मैंने आपके जीवन भर की कमाई आपके बाद आपके बेटे बेटियों को नहीं मिलेगी। उसमें से आधे से ज्यादा कांग्रेस सरकार जब्त कर लेगी और संपत्ति जाएगी कहां? कांग्रेस के वोट बैंक के पास। कांग्रेस के फॉर्मूलों को जानने के बाद पूरा देश कह रहा है कांग्रेस की लोग जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी। कांग्रेस के लोग बैंके खाकार समय हो मोरे चावान पर हो ऐसी ऐसी से के आरक्षण को भी बड़ा कदम कांग्रेस की सरकार है। काफी पहले ओबीसी के आरक्षण में सारे मुस्लिमों को हिस्सेदारी दे चुकी है। यानी संविधान के जो हक ऐसी ऐसी ओबीसी के लिए सुरक्षित है उसे लोग धर्म के आधार पर बांटने का प्रयास कर रहे हैं। अपहरण का मॉडल कांग्रेस पूरे देश में लागू कर रहा है। आप इसको कामयाब होने देंगे ताकि आपका एक वोट विकसित भारत विकसित बंगाल के सपने को पूरा करेगा। मालदा उत्तर से बीजेपी प्रत्याशी और लोकसभा में मेरे बहुत अच्छे साथी विमान बड़ी संख्या में
टीएमसी कांग्रेस जैसे जो दल जो फर्स्ट राउंड हुआ ना, पहले चरण में जो दल मस्त हो गए थे, अब आज दूसरे चरण में मस्त हो जाएंगे। इसलिए मालदा में भी हर तरफ यही गुंज है, एक बार हमारे द्वार, हमारे द्वार, हमारे द्वार। साथियों, एक समय था जब बंगाल पूरे देश के विकास का नेतृत्व करता था, चाहे सामाजिक सुधार हो, बंगाल का नेतृत्व, वैज्ञानिक प्रगति हो, बंगाल का नेतृत्व, फिलोसॉफी की प्रगति हो, बंगाल का नेतृत्व, अध्यात्म में प्रगति हो, बंगाल का नेतृत्व, देश के लिए बलिदान देना हो, बंगाल का नेतृत्व, यानी जीवन का कोई ऐसा पहलू नहीं था जिसका नेतृत्व हमारे बंगाल ने न किया। लेकिन पहले नेताओं ने और फिर टीएमसी वालों ने उनके शासन में बंगाल की इस महानता को चोट पहुंचाई, बंगाल के सम्मान को चूर चूर कर दिया, विकास को रोक लगा दी। टीएमसी के राज में बंगाल में एक ही चीज चलती है, हजारों करोड़ के स्कैम, शारदा चिट फंड स्कैम, रोज वैली चिट फंड स्कैम, पशु तस्करी घोटाला, नगर पालिका नियुक्ति घोटाला, राशन घोटाले, कोयला तस्करी घोटाला, घोटाले पीएमसी करती है और भुगतान ये बंगाल के जनता को पड़ता है। ऐसा कोई काम नहीं है जो बंगाल में बिना कट कमीशन के होता है। यहां तक कि इन्होंने किसानों तक को नहीं छोड़ा, हमारे किसान भाई मंडी में एक क्विंटल गेहूं बेचने जाते हैं तो इसका एक बड़ा हिस्सा बिचौलिए खा जाते हैं। साथियों, टीएमसी ने यहां युवाओं के भविष्य के साथ लगातार खिलवाड़ किया, इन्होंने इतना बड़ा शिक्षा घोटाला किया, 26,000 परिवारों की रोजी रोटी ठप हो गई और कर्ज लेकर के पैसे ला करके जो टीएमसी वालों को दिए थे वो बोझ भी इन हमारे गरीब बंधु बहन पे सब पे पड़ गया। जबकि बीजेपी सरकार है वो केंद्र सरकार में पूरी पारदर्शिता से युवाओं को नौकरी दे रही है। हमने मुद्रा योजना, स्टार्टअप इंडिया अभियान, कौशल विकास अभियान से युवाओं का सामर्थ्य और बढ़ाने के लिए काम किया। बीजेपी सरकार की नीतियों से देश में
मैं अपने बंगाल को ऐसे ही